यस्य स्मरणमात्रेण जन्मसंसारबन्धनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रविष्णवे नमः समस्तभूतानां मादिभूताय भूवृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रविष्णवे। साथियों, मैं आज जिस भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की विष्णु सहस्त्रनाम का एक श्लोक पढ़ रहा हूँ, इसलिए कि मेरे क्षेत्र में एक बहुत सिद्ध मंदिर है श्री लक्ष्मी नारायण जी का। क्षेत्र के लोग भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी का आशीर्वाद और उनकी कृपा क्षेत्र में बनी रहती है। कहने का मतलब है कि मेरे इस क्षेत्र में केमोली नामक एक गांव है जो जिला चमोली में पड़ता है। यहाँ पर एक श्री लक्ष्मी नारायण जी का भव्य मंदिर है, जिसको कि अब क्षेत्रीय लोगों ने 8-10 क्षेत्रीय गांवों ने बहुत भव्य बना दिया है। और जो भी दुखी व्यक्ति अपनी मनोकामना लेकर यहाँ पर आता है, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण उसके दुखों को हर देते हैं।